आपने कभी रात के वक्त अपने बच्चे के सीने में गड़गड़ाहट सुनी है? खांसी रुकती नहीं, सांस फूलता है, वो माँ का दिल कांप उठता है। वजह बच्चा सोता नहीं, माँ भी नहीं सोती और हर खांसी दिल पर वार करती है। ऐसे वक्त में डॉक्टर तक पहुंचना भी मुश्किल है, दवाइयां भी डरावनी लगती हैं, उस दिल में हजार खौफ आता है। आज की वीडियो हर उस माँ के लिए है जितने रातें जाकर गुजारी हो, खांसी, सीना दबाया जाता हो और अल्लाह से दुआ मांगी, या अल्लाह मेरी औलाद को शिफा दे। आज हम जानेंगे बच्चों में खांसी और सीने की खराबी क्यों बढ़ती है, बुखार कब खतरा बनता है, कौन सी खांसी खतरनाक है, कौन सी नॉर्मल, घर में फौरी इलाज क्या करें, कौन सी चीजें फौरी बंद कर दें, डॉक्टर के पास कब जाना जरूरी है। बाहर में तिब जोन का पैगाम हर माँ के दिल में उतर जाएगा। बच्चे में बार बार खांसी होने का मतलब यह है कि बच्चे का इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो रहा है। हल्की सी सर्दी फौरी खांसी ले आती है, धुआं, धूल, सीना भर जाता है। ये वायरल इन्फेक्शन जिससे फीवर और खांसी दोनों हो जाते हैं। जब बच्चे के फेफड़ों में इंफेक्शन होता है, सांस लेते वक्त सीटी जैसी आवाज आती है, इसकी अलामत है। जब सांस तेज हो, पसली अंदर डस जाए, खांसी के साथ सांस का रुक रुक के आना, दूध कम पीना, रोना ज्यादा, नींद पूरी ना करना, ये तमाम अलामत बताएंगे कि बच्चे की चेस्ट बंद हो चुकी है। अगर किसी बच्चे का सांस लेते वक्त नाक खोले तो फौरी किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाएं। ये अलामत खतरनाक मानी जाती है। आए अब हम आपको बताते हैं बुखार कब खतरनाक बनता है। हर बुखार खतरा नहीं होता, ये बॉडी का दिमाग है, लेकिन कुछ सिग्नल को इग्नोर करना नहीं चाहिए। जिसमें बुखार मुसलसल 100-200 पर रहे, बच्चा दूध या पानी ना पी सके, बेहोश होना या बच्चे का कलर नीला हो जाए। इसके अलावा अगर बच्चा सांस बहुत तेजी से ले तो फौरी किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाएं। ये एक इमरजेंसी की कंडीशन बन रही है। अगर आपके बच्चे को 2 हफ्ते से ज्यादा खांसी है तो फौरी इसका चेस्ट एक्सरे करवाएं। कोशिश करें आम टीम पर बच्चों को घर में नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद का मिक्स करके दें। अदरक, तुलसी, मुनक्के का कावा दें। वाबिस को 5 से 7 मिनट दें। बच्चे के सीने पर जैतून या सरसों के तेल से हल्की सी मालिश करें। पाँव के तलवे पर वैक्सीन लगाएं रात को सोने से पहले। ये बात याद रखें, अगर आपका बच्चा 2 साल से कम है तो उसको शहद नहीं देना। गर्म दूध और 1 चुटकी हल्दी की दे दें और उसको निबुलाइज डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक करें। अगर बच्चा थोड़ा सा बड़ा है तो उसको खाने के लिए फ्रूट दें, चिकन और यखनी दें, गर्म पानी दें, विटामिन सी वाले फ्रूट दें। बच्चे को आइसक्रीम ना दें, ठंडा पानी ना दें, पंखे की डायरेक्ट हवा ना दें, मसालेदार चीजें भी ना दें। अगर बच्चे में इलामत हो, सांस फूल जाए, छाती धंस जाए, होंठ नीले हो, बच्चा रिस्पॉन्स ना दे, 3 दिन से बुखार ज्यादा है, खांसी 14 दिन से ज्यादा है, तो फौरी किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाएं, लेट ना करें। माँ का दिल बच्चे की सांसों के साथ धड़कता है। जब बच्चा खांसे माँ की रूह कांपती है, लेकिन याद रखे इल्म, एहतियात और दुआ तीनों मिल जाएं तो बीमारी कमजोर हो जाती है। अगर ये वीडियो किसी माँ तक पहुंच जाए जिसकी रातें जाकर गुजरे तो उसे एक उम्मीद मिलेगी, एक रास्ता मिलेगा। तिब जोन आपके बच्चों की सेहत के सफर में हमेशा आपके साथ है। आप अकेली नहीं, हम आपके साथ हैं।